पिस्ता खांसी के लिए और बलगम को खारिज करने के लिए। इसके लिए जनाब आपको जो अज्जा चाहिए वो हैं गुले पिस्ता यानी कि पिस्ते के फूल 50 ग्राम, बहीड़े का छिलका 50 ग्राम और अदरक का जूस हस्बे ज़रूरत। गुले पिस्ता को और छिलका बहीड़ा को आपस में मिलाकर पीसकर पाउडर बना लें। अब इस पाउडर में अदरक का जूस शामिल करें और गोलियां बनाएं। एक गोली को रोज़ाना रात को अपने मुंह में कुछ मिनट के लिए रखें और चूसें और उसके बाद इसे निगल दें। ये गोलियां ना सिर्फ खांसी के लिए मुफीद हैं बल्कि गले की सूजन और मुंह के छालों में भी काफ़ी करामत हैं।